क्या अंतरिक्ष में आवाज सुनाई देती है? जैसा कि हम सभी जानते हैं, स्पेस एक वैक्यूम है जहां हवा नहीं होती और बिना हवा के साउंड वेव्स ट्रैवल नहीं कर सकती। इसीलिए हम स्पेस में किसी भी प्लैनेट से आने वाली आवाज को सुन नहीं सकते, लेकिन अंतरिक्ष में मौजूद रेडियो वेव्स की मदद से हम वहां की आवाजें सुन सकते हैं। साइंटिस्ट्स ने हमारे सोलर सिस्टम के कई प्लैनेट से आने वाली रेडियो वेव्स को साउंड वेव्स में कन्वर्ट किया है। तो चलिए सुनते हैं दूसरे प्लैनेट से आने वाली कुछ अमेजिंग आवाजें।